ओके रोहित भैया, तुम अपने बेबी को कहाँ पर लेके जा रहे हो? भैया देखो ना, मैं अपने बेबी को मेला घुमाने लेके जा रहा हूँ। ओहो नो, देखो रोहित भैया तो अपने बेबी को मेला घुमाने जा रहा है। ओहो, इंडियन ट्रैक्टर से, वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों, रोहित भैया तो अपने बेबी को इंडियन ट्रैक्टर से मेला घुमाने लगता है। चलो हम भी चलते हैं। ओहो देखो कितना प्यारा बेबी है। चलो वेरी नाइस बच्चों। ओहो दुख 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 दुख। ओहो गाड़ी तो आ गई। देखो ये तो मेट्रो ट्रेन है। देखो बच्चों वाह वेरी नाइस। देखो मेट्रो ट्रेन। चलो आगे आगे चलते हैं, अभी बहुत सारा खिलौना मिलेगा। बच्चों तुम खुद सुनो, तुम सही बैठ जाओ, तुम ऐसे बजाओ दुक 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 दुक। ओहो ये क्या चीज़ है? ओहो बच्चे और गाड़ी मिल गई, ये क्या चीज़ है? ओहो नैनो कार, देखो कितना प्यारा नैनो कार है। मेट्रो ट्रेन नैनो कार। और देखने आगे ओहो जेसीबी, देखो दो दो को हर वाला जेसीबी, देखो कितना प्यारा जेसीबी। इसका चक्का देखो कितना बड़ा बड़ा चक्का है। देखो दो दो हार है। वाह वेरी नाइस। चलो लेके चलते और आगे चलो, किसान भी और चलो। ओहो नहीं तो भैया चलो और आगे चलो। ओहो ये क्या चीज़ है? ओहो ये तो रेसिंग कार आ गई। वाह देखो बच्चों, रेसिंग कार तो आ गई। और देखो कितना बड़ा लंबी लाइन लगी है मेला की वजह से। देखो मेट्रो ट्रेन भी यहाँ पर है। देखो मेला की वजह से कितना लंबी लाइन लगी है। चलो और आगे चलो देखते हैं। ओहो तेरी, ये क्या जेसीबी, ये खर वाली जेसीबी आ गई। देखो बच्चों, ओहो इसके बगल में क्या है? साइकिल। ओहो कितना प्यारा साइकिल है। अब देखो ये जेसीबी, ये खर वाली जेसीबी, देखो इसकी पियर पियर चक्का है, काला काला ब्लैक ब्लैक। ये खर वाली जेसीबी देखो किसान भैया। ओहो किसान नहीं तो रोहित भैया, देखो कितना सारा खिलौना था, गाड़िया की लाइन लगी थी। ये बेबी देख लिए तुम। चलो और तुमको दिखाते हैं और चीज़, क्या चीज़ है। ओहो देखो यहाँ पर सारा खिलौना मिल रहा है। तुमको खिलौना चाहिए तो बताओ हमको कौन कौन खिलौना चाहिए। देखो इतना सारा खिलौना है बच्चों, वाह बेचना है। देखो कितना सारा खिलौना है। देखो वाह बेचना है। देखो बच्चों ये देखो, ये क्या चीज़ है? ओहो कितनी प्यारी गुड़िया है रवीना। देखो चलो बच्चों को चार्ज लगा देते हैं। देखो कितनी प्यारी रवीना है। देखो वाह बेचना है। देखो बच्चों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और क्या चीज़ है? ओहो ये क्या चीज़ है? गुड़िया इसी है, खाक नहीं है। देखो वो हल्क। ओहो ये क्या चीज़ है? चूहा, कितना प्यारा चूहा है। बच्चों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओहो ये क्या चीज़ है? गुड़िया। ओहो ये क्या चीज़ है? रेसिंग कार। देखो कितना सारा खिलौना है बच्चों। मुर्गी। ओहो किसान भैया, किसान भैया मेला में क्या कर रहा है? ओहो देखो ये क्या चीज़ है? ओहो ये क्या चीज़ है? अनुराग भी आ गया यहाँ पर। वो देखो रागनी। ओहो पायल। देखो कितना सारा खिलौना है बच्चों। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। वाह वेरी नाइस बच्चों, वाह वेरी नाइस। देखो ओहो देखो कितना सारा खिलौना है बच्चों, वेरी नाइस। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों। वाह वेरी नाइस। देखो जेसीबी नैनो कार, वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों ओहो ये कितना, देखो घूमिए बाबू तुम खिलौना। ये रोहित भैया देखो, अपने मेला तो घुमा दिया, अपने बेबी को कुछ चाहिए नहीं। चलो दुकान पे कुछ खिला देते हैं इसको।